अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ सदर का व्यू। तो आपको दिखाऊंगा किस तरह से यहाँ पर खूबसूरती है और यहाँ पर किस तरह से आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर खूबसूरत सी चीज़ें। अगर मेरे पीछे आप लोग देखें तो बहुत ज़बरदस्त यहाँ का व्यू आ रहा है। तो आप बने रहिए पूरे व्लॉग में मेरे साथ।